Hello and good morning, students. How are you all? I hope you are safe and sound at home. So students, once again, welcome back to our online class of social science. So students, today we are going to begin a new chapter of Civics, chapter 14, that is main challenges before democracy. It's a very interesting chapter of Civics and it is the last chapter of our Civics book. So students, let's begin the chapter. So students, in this chapter, we shall learn about the following topics. The first topic is 14.1, that is population explosion. So population explosion is a very important topic of this chapter. Now the second topic, 14.2, is unemployment problem. Third topic is 14.3, that is communalism. Now the fourth topic is terrorism. And the topic number 14.5, that is drug addiction. And the 14.6 is impediments in the way of development of democracy. And the last topic of this chapter, that is 14.7, is steps to remove the hindrance in the way of democracy. So all over, we will study 14.1 to 14.7. So total, we will study in this chapter 7 topics. So let's begin the chapter. So now students, we are going to start it. So in this, we shall learn about the introduction. Afterwards, we will study about 14.1, that is population explosion. So in this topic, we will study about the following topics. The first is causes of population explosion. The second is effect of population explosion. And the third is steps to solve the problem of population explosion. So let's begin the chapter. So let's begin. India achieved independence on 15th of August 1947. During last six decades, the country made great progress in many sectors. So as we know that ki India ne 15th of August 1947 ko independence achieve ki. It means ki ye day hamare liye bahut important hai kyunki is din hamara desh azad hua tha. To ब्रिटिशर से हम लोगों को आजादी कब मिली 15th ऑफ अगस्त 1947 को सो इन 6 डिकेड्स में कंट्री ने काफी ज्यादा प्रोग्रेस की काफी सारे सेक्टर्स में इन लास्ट 6 डिकेड्स में हमारे देश ने काफी ज्यादा प्रोग्रेस काफी सारे सेक्टर्स में किए मेनी रिफॉर्म्स वर ब्रॉट अबाउट इन द सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सेक्टर्स So, काफी सारे जो reforms है, reforms का मतलब होता है सुधार. तो काफी सारे reforms जो है, वो काफी सारे sectors, likewise, economic, social and political sectors में हमें देखने को मिलते हैं. तो students, social sector में हमें कैसे improvement देखने को मिले? Social sectors जैसे हमारे education हो गया, health हो गया, medical care हो गया, water supply and sanitation हो गया, poverty हो गया, poverty alleviation हो गया, गरीबी हटाना हो गया हाउसिंग हो गया तो इन सारे सेक्टर्स में इन सारे सेगमेंट्स में तो ये सारे सेगमेंट्स जो होते हैं जैसे एजुकेशन हेल्थ मेडिकल केयर वाटर सप्लाई सैनिटेशन पॉवर्टी एलिविएशन हाउसिंग तो ये सारे सेगमेंट्स जो आते हैं किस में आते हैं सोशल सेक्टर में तो इस सेक्टर में हमें काफी ज्यादा रिफॉर्म्स जो देखने को मिले एजुकेशन लेवल पहले के कंपैरिजन में अगर आप देखा जाए तो काफी ज्यादा इंक्रीज हुआ है हेल्थ एंड मेडिकल में देखा जाए तो बहुत ज्यादा इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है गरीबी भी काफी कम हुई है तो काफी सारी चीजों में हमें प्रोग्रेस हुई है अगर हम इकोनॉमिक सेक्टर की बात करें तो जैसे एग्रीकल्चर हो गया इंडस्ट्रीज हो गया सर्विसेज हो गई इनमें काफी सारे रिफॉर्म्स देखने को मिले हैं पॉलिटिकल सेक्टर्स में देखा जाए तो उसमें भी हमें काफी ज्यादा सुधार देखने को मिलते हैं तो कहने का मतलब यह है कि सोशल हो चाहे वो इकोनॉमिकल हो चाहे वो पॉलिटिकल सेक्टर हो तो इन सारे सेक्टर्स में हमें कई सारे रिफॉर्म्स जो हैं देखने को मिले हैं हाउएवर द पेस ऑफ प्रोग्रेस हैज बीन रादर स्लो बिकॉज़ देयर आर मेनी चैलेंजेस विच द कंट्री इज फेसिंग
हालांकि अगर देखा जाए तो जो पेस ऑफ प्रोग्रेस है, जो प्रोग्रेस का जो स्टेप है, जो चरण है, वो स्लो है। अब क्यों है? क्योंकि इसके कई सारे फैक्टर्स हैं कि जो हमारी कंट्री है वो कई सारे चैलेंजेस को फेस कर रही है। दैट्स व्हाई इस चैप्टर का नाम क्या है हमारा, मेन चैलेंजेस बिफोर डेमोक्रेसी। आवर कंट्री इज अ डेमोक्रेटिक कंट्री, सो हमारे सामने काफी सारे चैलेंजेस जो है हमें देखने को मिलते हैं, और गवर्नमेंट के सामने काफी सारे प्रॉब्लम्स रहती है, काफी सारे मुश्किल रहती है जिनका समाधान, जिनका सोल्यूशन गवर्नमेंट को करना पड़ता है। इतने सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की जो समस्या है वो हमें फेस करनी पड़ी, हमारा देश जो है वो फेस कर रहा है। बिकॉज ऑफ द प्रॉब्लम्स लाइक कम्युनलिज्म, कास्टिज्म, रीजनल फीलिंग्स, टेररिज्म, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा, तो हमने देखा कि जो पेस ऑफ प्रोग्रेस है वो स्लो है, क्योंकि हमारी कंट्री के सामने कई सारे चैलेंजेस हैं जो वो फेस कर रही है। तो किस किस तरह की प्रॉब्लम्स है, जैसे कम्युनलिज्म, इट मींस कि लोग अपने अपने समुदाय, अपनी अपनी कम्युनिटी को लेकर अगर अकेले ही आगे बढ़ेंगे तो देश के बारे में कब सोचेंगे, ठीक है? तो ये होता है कम्युनलिज्म। इसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे 14.3 टॉपिक में। और इसके बाद नेक्स्ट है कास्टिज्म, मींस कास्ट जो है, कास्ट समस्या, ठीक है? ये भी बहुत बड़ा हर्डल है हमारी इकोनॉमिक के डेवलपमेंट के फेज में, ठीक है? रीजनल फीलिंग्स, ठीक है, जैसे जातिवाद करते हैं कास्टिज्म, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। रीजनल फीलिंग्स, टेररिज्म, पॉवर्टी, गरीबी हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, तो ये सारे जो है हमारी इकोनॉमी, ये हमारे देश के सामने कहीं बड़ी समस्याएं हैं, बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हैं जो कंट्री फेस करे, द कंट्री इज फेसिंग। ओके, सो इट हैज नॉट बिकम पॉसिबल फॉर द गवर्नमेंट टू पे होल हार्टेड अटेंशन ओनली टुवर्ड्स डेवलपमेंट एक्टिविटीज एंड यूटिलाइज ऑल द फंड्स एम्बार्क फॉर देम। तो सरकार के लिए भी ऐसा ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि वो पूरी तरीके से अपना पूरा ध्यान जो है वो डेवलपमेंट एक्टिविटीज पर लगा सके, या जो भी फंड है वो डेवलपमेंट एक्टिविटीज पर यूटिलाइज कर सके जो उनके लिए यूज किया जाना चाहिए, तो इसलिए सरकार का ध्यान वहां नहीं जा पाता, उनके लिए पॉसिबल नहीं हो पाता। द अबव मेंशन प्रॉब्लम्स आर अननेसेसरीली इंक्रीजिंग डिफरेंसेस एंड अ सेंस ऑफ डिस्ट्रस्ट अमंग पीपल ऑफ द कंट्री। और ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं ये अननेसेसरीली, अनावश्यक रूप से डिफरेंसेस क्रिएट करती हैं, डिफरेंसेस को बढ़ाती हैं, और कहीं ना कहीं लोगों के बीच में, जो देश के लोग हैं उनके बीच में सेंस ऑफ डिस्ट्रस्ट को इंक्रीज करती है। दिस इज अननेसेसरीली डिस्टर्बिंग पीस एंड हार्मनी इन द कंट्री। और कहीं ना कहीं ये हमारे देश की शांति और हार्मनी, इन दोनों चीजों को कहीं ना कहीं ये क्या करती है, डिस्टर्ब कर रही है, हमारे देश की शांति सुरक्षा को भंग कर रही है सारी चीजें। मोर ओवर सर्टेन ओल्ड ट्रेडिशंस, कस्टम्स, बिलीफ्स विच आर नॉट इन कन्फर्मिटी विद द प्रेजेंट डे सिचुएशंस आर प्रेवेलेंट इवन टूडे इन द इंडियन सोसाइटी। और कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कुछ ओल्ड ट्रेडिशंस हैं, जो कुछ कस्टम्स हैं, जो बिलीफ्स हैं, जो आज हमारे प्रेजेंट डे सिचुएशन के अनुकूल नहीं है, लेकिन फिर भी ये सारी चीजें आज भी हमारी इंडियन सोसाइटी में प्रिवेलेंट है, हर जगह व्याप्त है, फैले हुए हैं। वायलेंस बाय टेररिस्ट समटाइम्स एज्यूम सीरियस सिचुएशन। और जो टेररिस्ट के द्वारा जो वायलेंस किया जाता है वो भी कहीं ना कहीं एक सीरियस सिचुएशन को क्रिएट करता है। सो इट इज द टाइम दैट सीरियस थॉट इज गिवन टू दीज चैलेंजेस एंड एफर्ट्स आर मेड टू कॉम्बैट देम। सो अब वो टाइम है कि इन सारी चुनौतियों पर हमें विचार करना है और इनसे लड़ने के लिए हमें, इनसे संघर्ष करने के लिए हमें एफर्ट्स लगाने हैं, तभी हम देश को और आगे ले जा सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द फर्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज 14.1 इज पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। तो स्टूडेंट्स, अब हम फर्स्ट टॉपिक इस चैप्टर का रीड करना स्टार्ट करेंगे, और इस टॉपिक का नेम है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। सो व्हाट डू यू मीन बाय पॉपुलेशन एक्सप्लोजन? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन से आप क्या समझते हैं? सो क्या होता है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन? लेट्स स्टार्ट। व्हेन द रेट ऑफ द ग्रोथ ऑफ द पॉपुलेशन बिकम्स वेरी फास्ट एंड अज्यूम सच प्रोपोर्शन दैट द अवेलेबल रिसोर्सेस फॉल शॉर्ट ऑफ द नीड्स ऑफ द पीपल, सच सिचुएशन इज टर्म्ड एज पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। सो स्टूडेंट्स, इसका मीन्स ये है कि जब पॉपुलेशन की ग्रोथ, जो रेट ऑफ ग्रोथ है पॉपुलेशन की, वो इतनी फास्ट हो जाती है कि
जो अवेलेबल रिसोर्सेस हैं वो लोगों की जरूरत के अकॉर्डिंग शॉर्ट होने लगते हैं, मीन्स कम होने लगते हैं. मतलब लोग इतने बढ़ते जा रहे हैं, जो रिसोर्सेस है वो कम होते जा रहे हैं उसके प्रपोर्शन में. तो इस कंडीशन को, इस सिचुएशन को हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं. इट मींस कि पॉपुलेशन की ग्रोथ इतनी फास्ट हो जाती है कि उसके प्रपोर्शन में जो अवेलेबल रिसोर्सेस है वो कम होने लगते हैं, लोगों की जरूरत के अकॉर्डिंग जो रिसोर्सेस है उनकी कमी होने लगती है. तो इस तरह की सिचुएशन को हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं. ऑल द एफर्ट्स डायरेक्टेड टुवर्ड्स इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री आर न्यूली फाइट बिकॉज ऑफ द फास्ट ग्रोथ ऑफ द पॉपुलेशन. और जो सारे एफर्ट्स होते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ, देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, वो सारे न्यूलीफाइड हो जाते हैं, बिल्कुल न के बराबर हो जाते हैं, बिकॉज ऑफ द फास्ट ग्रोथ ऑफ द पॉपुलेशन. क्योंकि पॉपुलेशन जो है, जनसंख्या जो वृद्धि है वो बहुत तेजी से हो रही है. इट मीन्स कि इट इज ग्रोइंग रैपिडली. और हम देख भी सकते हैं कि लास्ट ईयर्स में कुछ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है और काफी ज्यादा जनसंख्या बढ़ी है. ठीक है. नाउ द जियोग्राफिकल एरिया ऑफ द कंट्री इज 2.4% ऑफ द टोटल जियोग्राफिकल एरिया ऑफ द वर्ल्ड. तो अगर हम देखें वर्ल्ड के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का 2.4% है हमारा जियोग्राफिकल एरिया, तो हमारे देश का जियोग्राफिकल एरिया कितना है? 2.4%. इंपॉर्टेंट लाइन है. इट इज 2.4% ऑफ द टोटल जियोग्राफिकल एरिया ऑफ द वर्ल्ड. वेयर एज द कंट्रीज पॉपुलेशन इज 16.8% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन. और देखा जाए तो कंट्री की, देश की पॉपुलेशन जो है वो 16.8% है वर्ल्ड की पॉपुलेशन का. एंड इंडिया इज सेकेंड इन द वर्ल्ड सो फार एज पॉपुलेशन इन कंसर्न. तो देखा जाए तो हमारे देश की पॉपुलेशन जो है वो सेकेंड पोजिशन पर है. हम लोग पॉपुलेशन के मामले में सेकेंड पोजिशन पे आते हैं. ठीक है. इंडिया इज द सेकेंड पॉपुलस कंट्री इन द वर्ल्ड. द फर्स्ट इज चाइना, फर्स्ट चाइना है और सेकेंड हम लोग इंडिया आते हैं पॉपुलेशन के बारे में. वाइल इट्स प्लेस इज सेवन इन द वर्ल्ड इन रिस्पेक्ट ऑफ द जियोग्राफिकल एरिया अवेलेबल. और देखा जाए तो जियोग्राफिकल एरिया में हमारी पोजिशन जो है वो है सेवेंथ. ओके. तो सेवेंथ है हमारा एरिया वाइज. एरिया वाइज इंडिया इज द सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड. एंड पॉपुलेशन वाइज इट इज द इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड. बिकॉज ऑफ द पॉपुलेशन एक्सप्लोजन द प्रॉब्लम ऑफ फूड क्लॉथिंग एंड शेल्टर हैव बिकम ग्रेव. और पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की वजह से फूड क्लॉथिंग और शेल्टर, इन तीनों की जो समस्या है वो भी बहुत गंभीर होती जा रही है, ये भी काफी ज्यादा बढ़ती जा रही है. एज पर द 1901 सेंसस द पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री वॉज 23.8 करोड़ विच हैज इंक्रीज टू 121.6 करोड़ एज पर द सेंसस ऑफ 2011. तो 1901 सेंसस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो देश की जनसंख्या 23.8 करोड़ थी, जो 2011 वाले सेंसस में बढ़कर कितनी हो गई? 121.6 करोड़. ओके. तो जनसंख्या वृद्धि हमें इस तरह से देखने को मिलती है. द डेथ रेट ऑफ द कंट्री हैज रिड्यूस्ड कंसिडरेबली ड्यू टू एक्सपेंशन ऑफ हेल्थ फैसिलिटीज एंड स्प्रेड ऑफ एजुकेशन इन कंट्री. Although the birth rate is also reducing, but its pace is rather slow. तो देखा जाए तो देश की, कंट्री की जो डेथ रेट है वो स्लो हुई है, रिड्यूस हुई है. क्योंकि अब किस वजह से हुई? क्योंकि जो हेल्थ फैसिलिटीज है वो लगातार बढ़ रही है. ठीक है. और जो एजुकेशन है वो भी स्प्रेड हो रही है हर जगह देश में. तो इस वजह से जो डेथ रेट है वो कम होती जा रही है. लेकिन देखा जाए, हालांकि देखा जाए तो जो बर्थ रेट है वो भी रिड्यूस हो रही है, लेकिन उसका जो पेस है वो इसकी कंपैरिजन में स्लो है. मींस जो बर्थ रेट के रिड्यूस होने का जो पेस है वो स्लो है, लेकिन जो डेथ रेट है वो लगातार क्या होती जा रही है? रिड्यूस होती जा रही है. इस वजह से पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होना है, पॉपुलेशन तो एक्सप्लोड होगी. द डेवलपमेंट ऑफ द नेचुरल रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री इज डिपेंडेंट ऑन द साइज ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ दैट कंट्री. तो नेचुरल रिसोर्सेज का जो डेवलपमेंट होता है किसी भी देश के, वो उस देश के पॉपुलेशन के साइज के ऊपर डिपेंड करता है. इट मींस कि उस देश में कितनी पॉपुलेशन होगी, उस पॉपुलेशन के साइज के बेस पे ही उस देश के नेचुरल रिसोर्सेज का डेवलपमेंट जो है वो डिपेंड करता है. पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो रिसोर्सेज कम पड़ जाएंगे, है ना. और पॉपुलेशन अगर कम होगी तो रिसोर्सेज हमारे पास प्लेंटी ऑफ रहेंगे, प्रचुर मात्रा में रहेंगे. एक्सरसाइज का इंक्रीज इन पॉपुलेशन इज अ कर्स फॉर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज. इट मींस कि जरा से ज्यादा पॉपुलेशन का बढ़ना अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के लिए एक कर्स की तरह है. द रेट एट विच द पॉपुलेशन इंक्रीजेस द नेशनल प्रोडक्शन डज नॉट इंक्रीज इन दैट प्रोपोर्शन.
वो रेट जिस पर पॉपुलेशन बढ़ती है उस अकॉर्डिंग, उस प्रोपोर्शन में अगर देखा जाए तो नेशनल प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज नहीं होता है. एज अ रिजल्ट ऑफ दिस पर कैपिटा एवरेज इनकम रिड्यूसेस एंड द स्टैंडर्ड ऑफ द लिविंग ऑफ द पीपल बिकम्स लो. और इसका रिजल्ट क्या होता है, जो पर कैपिटा एवरेज इनकम होती है वो कम हो जाती है और लोगों के रहने का जो स्तर है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है लोगों का, वो लो हो जाता है. द एफिशिएंसी एंड द कैपेसिटी ऑफ पीपल टू वर्क इज ऑल्सो अफेक्ट एडवर्सली. इट मीन्स कि जो एफिशिएंसी है और जो लोगों की काम करने की क्षमता है काम करने की, वो एडवर्सली अफेक्ट होती है. इन आर कंट्री अ फैमिली विद टू चिल्ड्रन हैज बीन कंसीडर्ड आइडियल, वेयर एज इन आर नेबरिंग कंट्री चाइना अ फैमिली विद वन चाइल्ड हैज बीन कंसीडर्ड टू बी आइडियल. इट मीन्स कि हमारे देश में ऐसी फैमिली जिसमें दो चिल्ड्रन होते हैं उसे एक आइडियल फैमिली माना जाता है, माना गया है. और हमारी नेबरिंग कंट्री चाइना में ऐसी फैमिली जहां पर एक बच्चा होता है, वन चाइल्ड फैमिली को एक आइडियल फैमिली माना गया है. द पेस एट विच द पॉपुलेशन ऑफ आवर कंट्री इज इंक्रीजिंग इट मे सून एक्सीड द पॉपुलेशन ऑफ चाइना. ऐसा पेस जिस पर हमारे देश की पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है और ऐसा लगता है कि एक दिन हमारे देश की पॉपुलेशन जो है वो चाइना को भी पार कर जाएगी. ओके, सो इट वॉज ऑल अबाउट द पॉपुलेशन एक्सप्लोजन. सो स्टूडेंट्स, नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द कॉजेस ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन. सो अब हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की कॉजेस को देखेंगे. सो हेयर आर फॉलोइंग आर सम ऑफ द मेन रीजंस फॉर इंक्रीज इन पॉपुलेशन. सो यहाँ पर कुछ रीजंस हैं पॉपुलेशन इंक्रीज होने के. द फर्स्ट इज सोशल रीजन. सो सोशल रीजंस में कौन कौन से कॉजेस आते हैं. फर्स्ट, ड्यू टू जॉइंट फैमिली सिस्टम इट इज नॉट डिफिकल्ट टू ब्रिंग अप एंड लुक आफ्टर मोर चिल्ड्रन. अगर हम देखें आज भी हमारे इंडिया में काफी सारे जगह जॉइंट फैमिली सिस्टम है और जॉइंट फैमिली में ज्यादा से ज्यादा बच्चों का पालन पोषण, ब्रिंगअप करना, उनकी देखभाल करना डिफिकल्ट नहीं होता है. ठीक है, तो जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये सारी चीजें बहुत इजी होती हैं. नेक्स्ट है, मोर चिल्ड्रन आर बॉर्न ड्यू टू चाइल्ड मैरिजेस. चाइल्ड मैरिजेस होने की वजह से काफी सारे बच्चों का जन्म हो जाता है. नेक्स्ट है, द इंडियन सोसाइटी बिलीव्स इन ओल्ड ट्रेडिशंस वेयर बर्थ ऑफ अ मेल चाइल्ड इज गिवन मोर इम्पोर्टेंस. इंडियन सोसाइटीज में ओल्ड ट्रेडिशंस में जो विश्वास होता है जहां पर मेल चाइल्ड को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है. नेक्स्ट है, द सोशल कंडीशन ऑफ वुमेन इज फेबल. इसके बाद जो नेक्स्ट सोशल कॉज है वो है कि जो वुमेन है उनकी जो सोशल कंडीशन है, उनकी जो सामाजिक स्थिति है वो कमजोर होना, कि वो कोई भी डिसीजन खुद से नहीं ले पाती हैं. नेक्स्ट फिफ्थ रीजन है, बर्थ ऑफ चाइल्ड इज कंसिडर्ड अ बून ऑफ गॉड. इट मींस कि हमारे इंडिया में बर्थ ऑफ अ चाइल्ड को, बच्चे के जन्म को भगवान का वरदान कंसिडर किया जाता है. तो इस वजह से सारे रीजन से सोशल कॉजेस में आते हैं जिसकी वजह से पॉपुलेशन कॉजेस होता है. नेक्स्ट है हमारा इकोनॉमिक रीजंस. द फर्स्ट ऑफ इकोनॉमिक रीजन इज ड्यू टू पॉवर्टी मोर चिल्ड्रन आर कंसिडर्ड टू बी एन इकोनॉमिक असेट. गरीबी होने की वजह से ज्यादा बच्चों को एक इकोनॉमिक असेट, असेट मीन संपत्ति की तरह कंसिडर किया जाता है. नेक्स्ट, डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर. चिल्ड्रन ऑफ पीपल एंगेज इन एग्रीकल्चर हेल्प देम इन एग्रीकल्चर ऑपरेशन सच एज ग्रेजिंग द कैटल एंड प्रोटेक्टिंग द क्रॉप्स एसेट्रा. सेकेंड जो पॉइंट है वो है हमारा इकोनॉमिक रीजन में डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंस होना, जो लोगों के जो बच्चे होते हैं वो उनकी गाँव में उनके एग्रीकल्चर ऑपरेशंस में उनकी हेल्प करते हैं, जैसे कैटल्स को ग्रेज कराना, इसके अलावा क्रॉप्स को प्रोटेक्ट करना, तो ये सारे कामों में वो उनकी मदद करते हैं बच्चे. तो इस वजह से ये भी एक रीजन है, इकोनॉमिक रीजन. नेक्स्ट है फॉल्टी इकोनॉमिक विजन. फॉल्टी इकोनॉमिक विजन होना, The rural people think that the every new child in the family brings a pair of hands to work, he will prove to be helping hand in the household work. They consider children a boon. ग्रामीण लोग ऐसा सोचते हैं कि हर एक नया बच्चा जो है उनकी मदद करेगा, क्योंकि वो उसके दो हाथ होंगे, दो पैर होंगे, तो कहीं ना कहीं वो उनके लिए एक helping hand proof होगा कि वो उनके household work में मदद करेगा. तो इसीलिए वो बच्चों को भगवान का वरदान मानते हैं, क्योंकि वो उनकी हेल्पिंग करने के लिए आ रहे हैं. नाउ द नेक्स्ट इज अदर रीजंस. सो अदर रीजंस में द फर्स्ट पॉइंट इज इलिटरेसी. इट मींस की लैक ऑफ एजुकेशन.
Illiterate people are not able to appreciate the problems of overpopulation and large family. They, therefore, do not pay any attention towards this problem. It means कि जो illiterate people होते हैं वो overpopulation और large family की problems को appreciate करने में able नहीं होते हैं. इसलिए वो इस problem की तरफ कोई ध्यान नहीं देते, कोई attention नहीं दे सकते हैं. Next is the climate. The climate of India is hot. The girls here attain puberty in early age. Due to early marriage, they give birth to child early. The next point is, there is a dearth of birth control, means due to ignorance and lack of easy availability, people do not make use of birth control measures to desired extent. Birth control jo measures hai unki kami hona, kahin na kahin ignorance aur lack of easy availability ki wajah se jo log hain wo jo birth control measures hai unka koi bhi properly use nahi karte hain. Theek hai, the next point is diminishing death rate. Death rate ka kam hona. The death rate is fast diminishing in India, therefore the population growth is not being checked. Jo death rate hai wo kahin na kahin India mein bahut kam hoti ja rahi hai, bahut tezi se kam hoti ja rahi hai, aur is wajah se population growth jo hai wo क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, उस पर कोई भी ध्यान नहीं दिया जा पा रहा है. डेथ रेट जो है वो कम होती जा रही है, लेकिन बर्थ रेट क्या हो रहा है, इंक्रीज होती जा रही है. सो दीज आर द रीजंस ऑफ द पॉपुलेशन एक्सप्लोजन. नाउ स्टूडेंट्स, वी विल डिस्कस अबाउट द इफेक्ट ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन. सो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के क्या इफेक्ट्स होते हैं. द फर्स्ट इफेक्ट इज पर कैपिटा इनकम कम्स डाउन. पर कैपिटा इनकम डाउन हो जाती, कम हो जाती है. द लेवल ऑफ सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट गोज डाउन. सेविंग और इन्वेस्टमेंट का लेवल भी कम हो जाता है. द प्रेशर ऑन लैंड इंक्रीजेस एंड द यील्ड ऑफ फूड ग्रेन्स फ्रॉम द एग्रीकल्चर लैंड आल्सो डिमिनिश प्रोपोर्शनली. और जो लैंड पर जो प्रेशर होता है वो इंक्रीज हो जाता है. जो एग्रीकल्चर लैंड होता है उस पर जो फूड ग्रेन्स होता है वो धीरे धीरे कम होते जाता है उसी प्रोपोर्शन में. नेक्स्ट है शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स बिकॉज ऑफ इंक्रीज इन पॉपुलेशन. फूड स्कार्सिटी इज फेस्ड. फूड ग्रेन्स की शॉर्टेज हो जाती है क्योंकि पॉपुलेशन इंक्रीज होने की वजह से फूड स्कार्सिटी, फूड की कमी सहन करनी पड़ती है, फेस करनी पड़ती है. नेक्स्ट है फिफ्थ, इंक्रीज इन पॉपुलेशन आल्सो गिव्स राइज टू द प्रॉब्लम ऑफ हाउसिंग एंड एजुकेशन. पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से हाउसिंग और एजुकेशन की प्रॉब्लम भी राइज होती है. मोर एग्रीकल्चर लैंड इज डाइवर्टेड फॉर हाउसिंग एंड देयरफॉर अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड फॉर एग्रीकल्चर इज एडवर्सली अफेक्टेड. ज्यादा एग्रीकल्चर लैंड जो है वो हाउसिंग में, हाउसिंग की तरफ डाइवर्ट हो जाता है. एग्रीकल्चर लैंड कहीं में डाइवर्ट हो जाता है, हाउसिंग की, मतलब जो एग्रीकल्चर लैंड है वहां पर लोग घर बनाने लगते हैं और इस वजह से जो एग्रीकल्चर लैंड होता है वो एडवर्सली अफेक्ट होता है. ओके, नाउ द सिक्स पॉइंट इज, नाउ द सिक्स पॉइंट इज, इट इज नॉट पॉसिबल टू प्रोवाइड एडिक्वेट एंड एफिशिएंट हेल्थ सर्विस. और इस वजह से एडिक्वेट और एफिशिएंट हेल्थ सर्विस प्रोवाइड करना भी पॉसिबल नहीं होता है. नाउ द सेवेंथ पॉइंट इज, ड्यू टू इंक्रीज इन पॉपुलेशन डिमांड फॉर कमोडिटीज इंक्रीजेस एंड देयर सप्लाई फॉल शॉर्ट ऑफ डिमांड. Therefore, the prices of commodities goes up. Population increase होने की वजह से जो demand होती है commodities की, मतलब वस्तुओं की, things की, वो increase हो जाती है और इस वजह से जो demand की जो supply होती है वो कम होने लगती है और इस वजह से जो prices होते हैं वस्तुओं के, commodities के, वो बढ़ने लगते हैं. Eighth point है, increase in unemployment, the supply of labor is more and the number of unemployed person increases. Unemployment problem increase हो जाती है कि, है ना, जो सप्लाई ऑफ लेबर होती है वो ज्यादा होती है और जो नंबर ऑफ अनएम्प्लॉयड पर्सन होते हैं वो धीरे धीरे बढ़ने लगते हैं. नाइन्थ पॉइंट है, द यूज ऑफ एनर्जी इंक्रीजेस. मोर इलेक्ट्रिसिटी इज नीडेड एंड देयरफॉर नीड फॉर पावर इंक्रीजेस. इट मींस कि एनर्जी का जो यूज है वो इंक्रीज हो जाता है, ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायर्ड होती है और इसी वजह से पावर जो है, पावर नीड जो है वो इंक्रीज होने लगती है. सो दीज आर द अबव फैक्टर हिंडर आवर डेवलपमेंट प्रोसेस. इट इज देयरफॉर नेसेसरी टू रिमूव दिस हिंड्रेंस. ये जो सारे ऊपर जो फैक्टर्स हैं ये हमारे डेवलपमेंट प्रोसेस को बाधा पहुंचाते हैं और इसलिए ऐसा है, इसलिए इन सारे हिंड्रेंस, इन सारी बाधाओं को दूर करना चाहिए. ओके, सो इट वाज ऑल अबाउट इफेक्ट ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन.